अब ये जो इलाके हैं जो फ्लड से अफेक्टेड हैं, अब मैं आपको यूँ बताऊं कि इन इलाकों में अब हर साल सैलाब आएगा। अब हमारी गवर्नमेंट को चाहिए, हम सबको चाहिए कि कोई परमानेंट इसका सलूशन करें इस पानी का, क्योंकि हर साल ये पानी आता है, हर साल लोगों को नुकसान होता है, हर साल हलाकतें होती हैं जानवरों की, इंसानों की। तो ऐसा कब तक चलेगा? क्योंकि आने वाले दौर में, जहाँ तक मैंने पढ़ा है, मैंने रिसर्च किया है कि ग्लोबल वार्मिंग का सबसे आसान और सबसे बड़ा शिकार पाकिस्तान बनने जा रहा है। तो साफ ज़ाहिर है ग्लेशियर पिघलेंगे, और ग्लेशियर पिघलने के नतीजे में बारिशें होंगी, क्लाउड ब्रस्ट होंगे, तो इंडिया में जो पानी उनके डैम हैं वो फुल हो जाएंगे, उधर से पानी वो छोड़ेंगे, इधर से इंडस रिवर का जो पानी है वो आएगा। अब हमें परमानेंट सोल्यूशन ये होना चाहिए, जो फ्लड प्लेन इलाके हैं, ख़ासतौर पर बंद के अंदर के इलाके, उनको ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि आबादी का इनखला हो जाए, दूसरी तरफ उनको ज़मीनें अलाट की जाएँ, लेकिन जो अंदर है उनके जो ज़री ज़मीनें हैं जहाँ तक काश्तकारी हो सकती है वो उनके पास कब्ज़ा बरकरार रहे। तो जो बंद हैं, पुश्ते हैं, बड़े बड़े जो बंद हैं, उनको मज़ीद रिपेयर किया जाए, जहाँ नहीं है उनको मज़ीद बनाया जाए। जो हमारे हेड वर्क्स हैं उनकी जो कैपेसिटी है पानी गुजरने की, अगर किसी की 10 लाख क्यूसेक है तो उसको 12 लाख कर दिया जाए। इस तरह के काम करके हम इस बदलते मौसमों की शिद्दत से, ग्लोबल वार्मिंग की शिद्दत से हम बच सकते हैं। मुझे यकीन है कि जो हमारे माहिरीन हैं, हमारी जो इंतज़ाम है, गवर्नमेंट है, वो इन लोगों के जो मुश्किलात हैं इनका परमानेंट हल सोचेंगे, क्योंकि इमदाद आती है, इमदाद मिलती है लोगों को, ये आर्जी एक हल है, ये कोई बड़ा मतलब परमानेंट उनका जो मुश्किलात के ख़ात्मे का हल ये नहीं है। तो इसलिए मैं सबसे यही गुजारिश करूँगा, बीइंग अ टीचर, बीइंग अ रिसर्चर, कि आप इनका परमानेंट हल करें। इनका जो दरिया जब सैलाबी सूरत हाल तो हर साल अब होगी, हर साल, क्योंकि जो मौसमों की शिद्दत में इजाफ़ा होता जा रहा है, मानसून का जो दौरानिया है उसका जो अनएक्सपेक्टेड पीरियड है वो कभी लंबा हो जाता है, कभी कम हो जाता है, और कभी ऐसे मौसम में हो जाता है जहाँ तवक्को नहीं होती। अब ये जो मौसम है, इस सीज़न में दरिया का पानी उतर जाता है, लेकिन यहाँ अभी सैलाबी सूरत हाल बरकरार है, और अभी 3-4 महीने लग जाएंगे इस मतलब सैलाबी पानी को कम होते हुए। तो इसका मैं यही गुजारिश करूँगा कि परमानेंट हल किया जाए। थैंक यू।